हे गाइज एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ 6 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट साइंस। फैक्ट नंबर 1, एक एवरेज ह्यूमन अपनी बॉडी की सेल से 10 टाइम्स ज़्यादा बैक्टीरियल सेल्स को कैरी कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, अपनी एंटायर लाइफ स्पेन में एक एवरेज पर्सन इतना चल लेता है कि वो 3 से 5 चक्कर पूरे वर्ल्ड के लगा सके। फैक्ट नंबर 3, जो किलर वेल्स होती हैं उनको एक्चुअल में वेल्स नहीं माना जाता पर उनको डॉल्फिन्स माना जाता है। फैक्ट नंबर 4, ह्यूमन बॉडी की सबसे छोटी बोन का नाम है स्टेप्स या फिर आप बोल सकते हैं स्टिरअप बोन, जो कि कान के मिडल में लाई करती है। फैक्ट नंबर 5, जो लॉन्गेस्ट सेल है ह्यूमन बॉडी की वो है मोटर न्यूरॉन्स। फैक्ट नंबर 6, जो एक एवरेज ह्यूमन बॉडी है उसको नींद आने के लिए सिर्फ 7 मिनट का टाइम लगता है। Can anybody out there hear me?